नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल रंजन और स्टडी इंडिया अड्डा डिजिटल वे ऑफ लर्निंग में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, इस चैनल पे एलपी टेक्नीशियन CBT2 का स्पेशली क्लासेस चल रहा है दोस्तों, जिसका एग्जाम जो है एक्सपेक्टेड रखा गया है कि इस मंथ में होने वाला है। ठीक है, तो आप लोग कंटिन्यू प्रिपरेशन की ओर करते रहे। आज का टॉपिक है दोस्तों लेथ मशीन। ध्यान दीजिएगा, लेथ मशीन आज का टॉपिक है, जिनका ट्रेड फीटर, टर्नर, वेल्डर एंड मैकेनिस्ट है। ध्यान दीजिएगा, जिनका ट्रेड फीटर, टर्नर, वेल्डर, मैकेनिस्ट है, इन चारों ट्रेड को लेथ मशीन पढ़ना कॉमन है। इसलिए आज लेथ मशीन टॉपिक सिलेक्ट करके लाया हूं दोस्तों। इस वीडियो में लगभग 75 क्वेश्चन को इंक्लूड किया गया है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। एक बात और बता देना चाहता हूं, फीटर, टर्नर, वेल्डर एंड मैकेनिस्ट का दोस्तों ट्रेड टेस्ट का ये पार्ट 6 में छठा वीडियो है। इससे पहले वाले वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर के अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसे कंबाइंड वीडियो में है कटिंग टूल, मार्किंग टूल, गेज, वेल्डिंग, ये सब जो है फीटर, टर्नर, वेल्डर, मैकेनिस्ट ट्रेड के अंतर्गत पढ़ना ऑलरेडी अपलोड कर दिया हूं। इस चैनल पे जो है प्रत्येक दिन 3 वीडियो अपलोड होता है दोस्तों, मॉर्निंग, दोपहर और शाम को। तीनों वीडियो देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि स्पेशली एग्जाम पॉइंट को देखते हुए टॉपिक को सिलेक्ट करके इस चैनल पे वीडियो बनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं मेन पॉइंट की ओर। और दोस्तों, जो स्टूडेंट अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, उन लोगों से रिक्वेस्ट है जितना जल्द हो सके चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बेल आइकन को जरूर ऑन कर लें, ताकि मैं जितने महत्वपूर्ण वीडियो आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराऊं उसका सीधा नोटिफिकेशन आपको मोबाइल तक पहुंचे। वीडियो को लाइक जरूर कर कीजिए दोस्तों, और दोस्तों के साथ शेयर करने की कोशिश कीजिए, ताकि हर किसी को फायदा हो सके। दोस्तों, आज का टॉपिक है लेथ मशीन। सबसे पहले आप लोग को ये जानना जरूरी है दोस्तों कि लेथ मशीन होता क्या है। आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि लेथ मशीन को जो है दूसरा नाम खराद के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, लेथ मशीन में किसी भी काटखंड को उचित औजार से काटकर एक खास आकृति के रूप में तैयार किया जाता है दोस्तों। ठीक है, लेथ मशीन के द्वारा बेलनाकार, शंक्वाकार तथा समतल सतहों का निर्माण किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, लेथ मशीन से जितने भी MCQ, महत्वपूर्ण MCQ बनते हैं, टोटल इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस लेथ का प्रयोग छोटे जॉब को बनाने के लिए किया जाता है। दोस्तों बता देना चाहता हूं, उस लेथ का नाम है बैच लेथ बोला जाता है। ऑप्शन 1 करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 4 जॉ चक्र बना होता है। 4 जॉ चक्र बना होता है दोस्तों, ये बना होता है कास्ट आयरन का। ऑप्शन 1 करेक्ट हो जाएगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन, 4 जॉ चक्र का दूसरा नाम क्या है। उसका नाम दोस्तों डॉग चक बोला जाता है। ऑप्शन 1 करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, लंबे तथा बेलनाकार लट्ठों को पकड़ने के लिए दोस्तों कौन सा होता है दोस्तों, कौन सा चक का यूज किया जाता है। उसका यूज किया जाता है कॉलेट चक का। ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 5th नंबर पे आ जाइए, मास प्रोडक्शन के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है। उसमें दोस्तों हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक चक का यूज किया जाता है। ऑप्शन C करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेल स्टॉक किसका बना होता है। टेल स्टॉक दोस्तों कास्ट आयरन का बना होता है। ऑप्शन A करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, क्वेश्चन है दोस्तों, सैंडल का कार्य मटेरियल है। सैंडल का कार्य मटेरियल दोस्तों क्रॉस स्लाइड को सराहना, कंपाउंड रेस्ट को सराहना, टूल पोस्ट को सराहना, यानी ऑप्शन D करेक्ट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। 8 नंबर क्वेश्चन है, कौन छोटी लंबाई का टेपर देने के लिए, छोटी लंबाई का टेपर देने के लिए दोस्तों फार्म टूल यूज होता है। ऑप्शन A करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्टेडी रेस्ट का प्रयोग किया जाता है। स्टेडी रेस्ट का प्रयोग दोस्तों वजन सराहने के लिए किया जाता है। ऑप्शन A करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, 3 जॉ चक का दूसरा नाम क्या है। 3 जॉ चक का दूसरा नाम दोस्तों सेल्फ सेंटरिंग चौक है। ऑप्शन B करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, निम्न में से किस साधन का प्रयोग करके लेथ पर लंबे व भार दड़ों को लचीलेपन को रोकता है। ये दोस्तों स्टेडी का यूज करके। ऑप्शन B करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए, निम्न में से किस कूलेंट का प्रयोग कास्ट आयरन के ड्रिलिंग में किया जाता है। उस कूलेंट का नाम है दोस्तों, किस कूलेंट का प्रयोग दोस्तों कास्ट आयरन के ड्रिलिंग में कूलिंग की आवश्यकता जो है नहीं होता है दोस्तों,
ये ऑप्शन सी हो जाएगा, आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस धातु का लेथ बेड बना होता है? लेथ बेड दोस्तों कास्ट आयरन का बना होता है, ऑप्शन बी होगा। 14 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए, निम्न में से लेथ के प्रकार क्या है? लेथ के प्रकार दोस्तों इंजन या सेंटर लेथ, प्रोडक्शन लेथ, स्पेशल लेथ, यानी ऑल ऑफ दिस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। 15 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए, प्रोडक्शन लेथ के अंतर्गत कौन से लेथ आते हैं? प्रोडक्शन लेथ के अंतर्गत दोस्तों टेपस्टन लेथ, टैरेट लेथ, स्पेशल लेथ, यानी ऑल ऑफ दिस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। 16 नंबर क्वेश्चन है, HSS टूल द्वारा माइल्ड स्टील की टर्निंग करने के लिए कटिंग स्पीड क्या होती है? उसका कटिंग स्पीड दोस्तों बता देना चाहता हूं, 25 से 31 मीटर पर मिनट होता है। 17 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए, निम्न में से किसका प्रयोग करके लेथ सेंटर्स बनाए जाते हैं? हार्ड कार्बन स्टील का प्रयोग करके लेथ सेंटर को बनाया जाता है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। पहले किए हुए ड्रिल होल को बड़ा बनाने के लिए प्रयोग होने वाले टूल को क्या कहते हैं? उस टूल को दोस्तों बोरिंग टूल बोला जाता है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस साधन का प्रयोग करके लेथ पर लंबे जॉब के दोनों किनारों को हेड स्टॉक और टेल स्टॉक की ओर से सहारा दिया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लेथ सेंटर्स, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, कंपाउंड रेस्ट के निम्नलिखित में से किस भाग पर टूल पोस्ट फिट रहता है? वो दोस्तों ऊपर भाग पे रहता है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ऊपर भाग पे दोस्तों कंपाउंड रेस्ट के ऊपर भाग पे जो है टूल पोस्ट फिट रहता है। 21 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए, जिस प्रकार के टूल का प्रयोग करके लेथ पर विभिन्न प्रकार के कटिंग ऑपरेशन किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? उसको दोस्तों लेथ कटिंग टूल बोला जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। मैग्नेटिक चक को लेथ मशीन पर कहां पकड़ा जाता है? मैग्नेटिक चक को दोस्तों फोरजॉ चक से जो है पकड़ा जाता है। 23 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए, निम्न में से किससे फीड प्रभावित होता है? दोस्तों फीड प्रभावित होता है टूल की धातु से, कार्य की धातु से कार्य को फिनिश, यानी ऑल ऑफ दिस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किससे विभिन्न धातुओं के लिए कटिंग स्पीड प्रभावित होती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कार्य की धातु, फीड की मात्रा, लेथ की साइज, यानी ऑल ऑफ दिस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। बैक गियर सिस्टम का प्रयोग करने से लेथ स्पिंडल की स्पीड पर क्या प्रभाव पड़ता है? उसके स्पीड पर दोस्तों उसको रोक देता है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कार्य हेड स्टॉक का नहीं है? हेड स्टॉक का कार्य नहीं है ये पूछ रहा है दोस्तों, यह ड्रिल अथवा रिमर आदि को धारण करता है, ये टेल हेड स्टॉक का कार्य नहीं है। बाकी ये तीनों जो है किसका कार्य है? यह ड्राइव मैकेनिज्म को धारण करता है, यह फेस प्लेट चक आदि को धारण करता है, इसके द्वारा विभिन्न गतिविधियां प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से टेल स्टॉक का कार्य नहीं है? टेल स्टॉक का कार्य नहीं है दोस्तों, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, कार्यखंड को धारण करता है, ये इसका कार्य नहीं है टेल स्टॉक का। निम्न में से कैरेज का कार्य नहीं है? कैरेज का कार्य दोस्तों ऑप्शन सी, इनके द्वारा विभिन्न गतिविधियां प्राप्त की जा सकती है, ये बिल्कुल इसके अंतर्गत नहीं आता है, कैरेज का ये काम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से क्रॉस स्लाइड का कार्य कौन सा नहीं है? क्रॉस स्लाइड का कार्य कौन सा नहीं है दोस्तों? लॉन्गिट्यूडिनल फीड देने के काम आता है, ये बिल्कुल इसका कार्य नहीं है। बाकी ये तीनों इसका कार्य है। टेपर टर्निंग करने में काम आता है, क्रॉस फीड देने में काम आता है, कंपाउंड रेस्ट को धारण करने में काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन लेग का कार्य नहीं है? लेग का कार्य दोस्तों ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, मशीन को कहीं भी चलाकर ले जाती है, इसका कार्य नहीं है। 31 नंबर क्वेश्चन, फोरजॉ चक के ऊपर बने वृत्त किस उद्देश्य के लिए होते हैं? ये दोस्तों चारों जौ को बराबर दूरी पर खोलने में सहायता प्रदान करने के लिए होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 32 नंबर, किस चक का प्रयोग आसमान आकार के जौ को पकड़ने के लिए किया जाता है? उस चक का नाम है दोस्तों फोरजा चक। ऑप्शन बी। लेथ मशीन करता है, क्या करता है दोस्तों? लेथ मशीन ड्रिलिंग भी करता है, रिमिंग और फेसिंग करता है। ऑल ऑफ दिस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आज जो है ये सब क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ठीक है। मैं जल्द ही इसका जो है क्वेश्चन बैंक लेकर के आने वाला हूं दोस्तों, जो कि आपको आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। ये भी जो है इस सीरीज भी आपको लोग के लिए एग्जाम में हेल्पफुल होगा। पहले ये जो है पार्ट देख लेते हैं, उसके बाद जल्द ही इसका क्वेश्चन बैंक लाने वाला हूं, ठीक है दोस्तों। निम्न में से किस अवस्था में लेथ के गियर बदलने चाहिए? कौन सी अवस्था में लेथ के गियर बदलने चाहिए दोस्तों? कम गति पर। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। 35 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। निम्न में से किस कार्य के लिए सरफेस गेज का प्रयोग किया जाता है? ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है दोस्तों गेज से रिलेटेड, जब गेज का स्पेशली क्लासेस करवा रहे थे उसमें पूरा डिस्कस किया था, ठीक है दोस्तों। सरफेस गेज का दोस्तों जॉब को ट्रू करने के लिए यूज किया जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस कार्य के लिए लेथ मशीन पर रफ टर्निंग टूल प्रयोग किया जाता है? रफ टर्निंग टूल दोस्तों जब अधिक मात्रा में धातु को उतारना हो तब ये यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस उद्देश्य के लिए स्क्वायर शोल्डर बनाया जाता है? स्क्वायर शोल्डर दोस्तों मिलने वाले पार्ट्स ठीक से शोल्डर पर मिल सके, इसलिए स्क्वायर शोल्डर को बनाया जाता है। निम्न में से फिलेटेड शोल्डर का उद्देश्य क्या है? फिलेटेड शोल्डर का उद्देश्य दोस्तों शोल्डर का सामर्थ्य बढ़ाना। ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। 39 नंबर क्वेश्चन है, लेथ में कार्यखंड होता है। लेथ में कार्यखंड दोस्तों घूमता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। 40 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। निम्न में से कटिंग फ्लूइड का क्या उद्देश्य है? कटिंग फ्लूइड का उद्देश्य है दोस्तों ठंडा तथा स्नेहन करना। ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, BIS का पूरा नाम क्या है? BIS का पूरा नाम दोस्तों ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। निम्न में से कौन सा सेंटर कार्यखंड के साथ घूमता है? सेंटर कार्यखंड के साथ दोस्तों लीव सेंटर घूमता है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। निम्न में से किस कारण से सेंटर ड्रिलिंग करते समय ड्रिल टूट जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बहुत अधिक फीड देने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रुप बनाने का उद्देश्य निम्न में से नहीं है। ग्रुप बनाने का उद्देश्य दोस्तों मापन के लिए रेफरेंस प्लेन बनाना, ये उद्देश्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस स्पीड पर नर्लिंग ऑपरेशन किया जाता है? नर्लिंग ऑपरेशन दोस्तों ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, टर्निंग के 1/3 गुनी स्पीड पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस गति पर पार्टिंग ऑफ ऑपरेशन करना चाहिए? पार्टिंग ऑफ ऑपरेशन दोस्तों कम स्पिंडल फीड पे करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से जिस पोजीशन पर टूल को सेट करके पार्टिंग ऑफ किया जाता है वो कौन सा पोजीशन है दोस्तों? बता देना चाहते तो वो पोजीशन है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, कटिंग पॉइंट के ठीक सेंटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस जगह पर असमान आकार के कार्यखंड को फेस करने के लिए बांधा जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, फेस प्लेट पर क्लेम करके। 49 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसे स्टेट टर्निंग कहा जाता है? स्टेट टर्निंग दोस्तों टर्निंग को बोला जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। 50 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, जॉब को बांधने तथा खोलने के बाद चक को क्या कहा जाता है? उसको दोस्तों तुरंत चक से निकाल लिया जाता है। चक की को क्या बोला जाता है दोस्तों? तुरंत चक से निकाल लिया जाता है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र फोर जॉ चक से संबंध कौन सा कथन सही है? उसका कथन दोस्तों इसके जबड़ों को उल्टा करके भी असेंबल किया जा सकता है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चक स्पिंडल पर बांधते समय क्या करना चाहिए? चक स्पिंडल पर बांधते समय दोस्तों
ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। गाइड बेज पर एक लकड़ी का लट्ठा रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस उद्देश्य के लिए असामान्य कार्य को फेस प्लेट पर बांधने पर बैलेंसिंग की जाती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, कार्यखंड को समान गति पर घुमाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 54 नंबर क्वेश्चन पे आ जाइए। निम्न में से किस जगह पर फ्लोअर स्टडी को पकड़ा जाता है? ध्यान दीजिएगा, फॉलोअर स्टडी को पकड़ा जाता है, क्वेश्चन में ये पूछ रहा है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कैरेज का, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। कंपाउंड स्लाइड से टर्निंग करते समय कैरेज को क्या किया जाता है? कंपाउंड स्लाइड से टर्निंग करते समय कैरेज को बता देना चाहता हूं दोस्तों, लॉक नहीं किया जाता, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से किस कार्य के लिए स्टडी रेस्ट का प्रयोग किया जाता है? स्टडी रेस्ट का दोस्तों ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, सेंटर पर बंधे जॉब को सपोर्ट करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस प्रकार से बोरिंग करने के लिए बोरिंग टूल चुना जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, छोटे से छोटे परंतु उपयुक्त लंबाई का। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोरिंग टूल की कटिंग एज को किस प्रकार सेट किया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक सेंटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस कारण से रिमर की कटिंग एजों के बीच में असमान अंतर होता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, उच्च कोटि की सतह प्राप्त करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्ट्रेट रिमर की फीड मशीन रिमिंग के दौरान कितनी रखी जाती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, ड्रिलिंग की फीड से दुगना रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोर किए गए होल को प्लग गेज द्वारा चेक करते समय क्या करना चाहिए? उसको दोस्तों कैरेज को दूर ले जाना चाहिए, ऑप्शन ए सी करेक्ट हो जाएगा। कटिंग स्पीड होता है, कटिंग स्पीड दोस्तों ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, कार्यखंड की परिधि पर स्थित किसी बिंदु द्वारा 1 मिनट में चली गई दूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। निम्न में से रफ बोरिंग में कटिंग स्पीड किसके समान होता है? रफ बोरिंग में कटिंग स्पीड दोस्तों ऑप्शन है रफ टर्निंग के समान होता है। निम्न में से टेपर किस प्रकार प्रदर्शित किया जाता है? टेपर दोस्तों ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, इंक्लूडेड एंगल को डिग्री मिनट में। निम्न में से किसका प्रयोग करके लेथ पर लगे कार्यखंड का टेपर चेक किया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, टेपर प्लग गेज अथवा टेपर रिंग गेज। 66 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। मैग्नेटिक चक से पकड़ा जाता है, मैग्नेटिक चक से दोस्तों लोहा को पकड़ा जाता है, ऑप्शन सी। निम्न में से किस परिस्थिति में फोम टूल द्वारा टेपर करना उपयुक्त होता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, जब टेपर की लंबाई बहुत कम होती है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी बीमा टेपर करने के लिए दी जाती है? उस बीमा का नाम है दोस्तों ऑप्शन सी, दोनों व्यास तथा टेपर की लंबाई पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। टेल स्टॉक को ऑफसेट करके टेपर टर्निंग करने में कौन सी क्रिया की जाती है? उस क्रिया का नाम है दोस्तों ऑप्शन सी, समस्त टेल स्टॉक को ही ऑफसेट किया जाता है, ऑप्शन सी। 70 नंबर क्वेश्चन, बड़ा व्यास निम्न में से किस जगह पर बनेगा जब टेल स्टॉक को ऑपरेटर की ओर ऑफसेट किया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, हेड स्टॉक की ओर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेल स्टॉक को ऑफसेट करने के लिए उस पर निशान की इकाई क्या होगी? उस निशान की इकाई दोस्तों डिग्री व मिमी दोनों में होगी, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, मिलीमीटर। 72 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किस विधि द्वारा अधिक लंबाई की टेपर थ्रेड काटी जाती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी,
टेल स्टॉक को ऑफसेट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कार्य टेल स्टॉक को ऑफसेट करके किया जाता है? उस कार्य का नाम है दोस्तों ऑप्शन ए बाह्य टेपर टर्निंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से टूल के कटिंग एज की चिपिंग ऑफ को रोकने के लिए क्या किया जाता है? उसको दोस्तों ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, नेगेटिव टॉप रेक का प्रयोग करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस उद्देश्य के लिए मैंड्रिल का प्रयोग किया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, पहले से फिनिश्ड होल के साथ सेकेंडरी टर्निंग करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंड्रिल का प्रयोग क्यों किया जाता है? मैंड्रिल का प्रयोग दोस्तों ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, लाइट कट लगाना हो तो मैंड्रिल का यूज किया जाता है। 76 का बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंड्रिल का उपयोग निम्न में से किस प्रक्रिया में किया जाता है? इसका उपयोग दोस्तों ऑप्शन भी करेक्ट हो जाए, जब जॉब खोखला हो तथा उसे समस्त लंबाई में टर्न करना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, चैटरिंग होने का निम्न में से कौन सा कारण नहीं है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, वोल्टेज कम ज्यादा हो रही है, ये इसका कारण नहीं है। दोस्तों आशा करता हूं कि आप लोग इस सेशन को अच्छे से एंजॉय करते हुए स्टडी किए होंगे। दोस्तों अगर आपको लग रहा है कि इस एक वीडियो से हमें कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए दोस्तों, दोस्तों के साथ शेयर करने की कोशिश कीजिए ताकि हर किसी को फायदा हो सके। ठीक है दोस्तों, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब करें, घंटी के बेल आइकन को जरूर ऑन कर लें ताकि मैं जितने महत्वपूर्ण वीडियो आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराता हूं उसका सीधा नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचे। ठीक है दोस्तों, एक बात और बता देना चाहता हूं दोस्तों, मैं जो भी वीडियो बनाता हूं उसका पीडीएफ टेलीग्राम पे अपलोड कर देता हूं। टेलीग्राम पे ज्वाइन करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं और फ्री में पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।